राहुल अन्नी जी आपकी फरमाइश पर अच्छा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को किसी अन्य नाम का रिंगटोन बनवाना है तो नाम लिखे, कमेंट करें। राहुल अन्नी जी, किसी ने आपको याद किया है। आप कहाँ हैं? कहाँ बैठकर समोसे का मज़ा ले रहे हैं? अगर हो गया हो तो फ़ोन भी उठा लीजिए, आपका फ़ोन बहुत देर से बज रहा है। राहुल अन्नी जी, प्लीज फॉर द फ़ोन, समोसा बाद में खा लीजिएगा।